कफ सिरप के इस्तेमाल से बढ़ सकते हैं प्रेगनेंसी के चांसेस। आइए जानते हैं क्या है इस बात की सच्चाई। बहुत से लोगों ने इस तथ्य को लेकर ये दावा किया है कि कफ सिरप प्रेगनेंसी की संभावना बढ़ाने में कामयाब हुए हैं। आपको ये अजीब लग सकता है, लेकिन ये बात सच है। बहुत से लोग कफ सिरप का इस्तेमाल प्रेगनेंसी की संभावना बढ़ाने के लिए करते हैं। हालांकि विज्ञान के पास इसके पर्याप्त प्रमाण उपलब्ध नहीं है, लेकिन बहुत से लोग इन तथ्यों को लेकर ये दावा करते हैं कि कफ सिरप से प्रेगनेंसी की संभावना बढ़ाने में कामयाबी मिली है। कफ सिरप हर अवस्था में गर्भावस्था की संभावना को बढ़ाने में मददगार नहीं होता, बल्कि ये माना जाता है कि ये स्पर्म सेल्स को एग सेल्स तक पहुंचने में होने वाली दिक्कत से निजात दिलाने में मददगार होता है। आइए जानते हैं कुछ इसी से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्य। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हेल्थ एंड फिटनेस मंत्रा में, जिसमें हम हेल्थ और फिटनेस से जुड़ी महत्वपूर्ण और रोचक जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुँचाते हैं। तो जानकारी आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में आप लोगों के लिए बेहद जरूरी है, इसीलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। कफ सिरप में गुआनिसिन नाम का तत्व पाया जाता है। ये फेफड़ों में मौजूद म्यूकस यानी कि बलगम को हटाने में मदद करता है। यही तत्व सर्वाइकल म्यूकस को शिथिल करने में भी मदद करता है। जब सर्वाइकल म्यूकस शिथिल होता है तो स्पर्म बिना प्रयास के अंडों तक पहुंचते हैं। इससे प्रेगनेंसी की संभावना बढ़ती जाती है। कुछ स्रोत ये भी दावा करते हैं कि ये सिरप पुरुषों के स्पर्म की गतिशीलता और उनकी संख्या बढ़ाने में भी मददगार है। हालांकि इस तथ्य के सपोर्ट में अभी तक कोई वैज्ञानिक प्रमाण उपलब्ध नहीं हुआ है। ऐसा माना जाता है कि प्रेगनेंसी के चांसेस बढ़ाने के लिए कफ सिरप का इस्तेमाल महिलाओं को अंडोत्सर्जन के बाद करना चाहिए। साथ ही पुरुषों को भी इसका सेवन करना चाहिए जब उनकी महिला पार्टनर अंडोत्सर्ग की प्रक्रिया से गुजर रही हो। इन तथ्यों को जानने के बाद एक सवाल और उठता है कि क्या सभी कफ सिरप प्रेगनेंसी के चांसेस बढ़ाते हैं? तो इसका जवाब है नहीं। सभी कफ सिरप गर्भावस्था की संभावना बढ़ाने में मददगार नहीं होते, बल्कि इसके लिए सिर्फ वही कफ सिरप फायदेमंद होते हैं जिनमें गुआनिसिन नाम का तत्व पाया जाता है। प्रेगनेंसी के लिए अगर आप भी कफ सिरप का इस्तेमाल करने की सोच रहे हैं तो बिना चिकित्सक की सलाह लिए ऐसा बिल्कुल ना करें। वैज्ञानिक प्रमाण की अनुपलब्धता के कारण इसके इस्तेमाल की सुरक्षा को लेकर संदेह की स्थिति पैदा हो चुकी है। जुड़े रहिए हमारे इस चैनल के साथ। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। अगर आप इस वीडियो से संबंधित कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमसे पूछ सकते हैं। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हेल्थ एंड फिटनेस मंत्रा में और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट हेल्थ और फिटनेस से जुड़े वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।